सब्सक्राइब कीजिए कुक विद स्मृति चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पे क्लिक कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुक विद स्मृति। और कुक विद स्मृति में दोस्तों आज बारी एक बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बनाने की। लेकिन रेसिपीज बनाना स्टार्ट करें उससे पहले अगर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वादा कीजिए दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आएगी तो आप इसके नीचे लाइक बटन जरूर हिट करेंगे और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ सर्दी खांसी जुकाम के लिए एक बहुत ही अच्छा नुस्खा। और इस नुस्खे की भी खास बात ये है कि ये जितना फ़ायदेमंद है, असरदार है, उतना ही बनाने में आसान है और बेहद बेहद टेस्टी है। दोस्तों ये इतना स्वादिष्ट होता है कि हमारे घर में हम सर्दी का जो मौसम होता है उसमें अगर हमारे घर में किसी को सर्दी खांसी जुकाम ना हो तो भी हम सिर्फ स्वाद के लिए इसको पी लेते हैं। ये इतना ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और ये नुस्खा उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जैसे कि छोटे बच्चे हैं या किसी को भी जब सर्दी खांसी हो जाती है तो अगर हम दूध पीते हैं तो खांसी और ज़्यादा बढ़ती है, क्योंकि दूध जो है खांसी के टाइम शरीर में कफ की मात्रा को और बढ़ाता है। ये रेमेडी उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है जिन्हें दूध पीने की आदत है या बच्चे जिनको हम चाय नहीं देते हैं और हम अदरक वाली चाय नहीं दे सकते हैं और बच्चों को दूध ही देना होता है हमें। तो दूध अगर आप खांसी के जुकाम के टाइम देते हैं तो खांसी अगर है तो दूध खांसी को और बढ़ाता है, क्योंकि दूध जो है वो कफ बढ़ाएगा। तो जब आपको खांसी है उस वक्त आप दूध ना पिएं और उसकी बजाय आप ये रेमेडी पिएं। ये जो रेमेडी हम बना रहे हैं जुकाम में, खांसी में, आपको सर्दी लगी हुई है या हल्का फुल्का सा जो एक जुकाम के कारण फीवर सा हो जाता है, इन सभी चीज़ों में, या आपका गला बैठा हुआ है, खराशे हैं, इन सभी चीज़ों में बहुत काम करती है। इसको किसी भी एज के लोग पी सकते हैं, आप किसी भी टाइम पी सकते हैं, दिन में कितनी भी बार इसको पी सकते हैं। डिपेंड्स कि आपको कितनी तकलीफ है, अगर ज़्यादा है तो आप कई बार पी सकते हैं। तो आप इसको बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को दे सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले देख लेते हैं हमें क्या चाहिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है 1 गिलास दूध और अब सीधे चलते हैं गैस की तरफ और बनाना शुरू करेंगे इस रेमेडी को। दोस्तों वीडियो आखिरी तक पूरा देखिएगा ताकि जो भी ज़रूरी टिप्स या इसको लेने के तरीके या कुछ भी मैं बता रही हूँ आप मिस ना करें और आपको पूरा फायदा हो। तो दोस्तों इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे यहाँ पे रख लिया है एक पैन गर्म होने और इस पैन में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। मैंने पैन में करीब 1/4 कप, जो चाय पीने वाला कप होता है वो 1/4 कप पानी डाला है। दूध मैंने डायरेक्टली नहीं डाला है क्योंकि मैं इसमें सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो डालने वाली हूँ वो है अदरक। और कई बार जब हम दूध में अदरक डाल देते हैं डायरेक्टली तो दूध फट भी सकता है, तो पहले हम अदरक को इस पानी में उबाल लेंगे और बाकी सब चीज़ें हम बाद में डालेंगे। तो पानी को गर्म होने देते हैं और 1 गिलास दूध के लिए आप देख सकते हैं एक बड़ा सा टुकड़ा मैंने यहाँ अदरक का लिया है। इतनी अदरक को हम अच्छे से कूट लेंगे। दोस्तों जिस किसी के लिए आप ये रेमेडी बना रहे हैं अगर उसको खांसी बहुत ज़्यादा है तो इसमें 2 लौंग भी अदरक के साथ ही कूट कर डाल दें, क्योंकि लौंग जो है वो खांसी में बहुत राहत पहुँचाती है। तो यहाँ पे मैंने अदरक और 2 लौंग को इसमें कूट लिया है। अब हम डाल देंगे इसको अपने पानी में। और ये थोड़ा सा जो 1/4 कप पानी हमने डाला है उसका ये भी फायदा है कि जब हम इस सब को खौलाएंगे देर तक तो हमारा दूध जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और जल जाएगा। तो इसलिए ये जो पानी है वो जलने के काम आएगा और दूध हमारे पास बचा रहेगा। नेक्स्ट दोस्तों मैं इसमें डालने वाली हूँ 4 से 5 तुलसी के पत्ते और तुलसी के पत्ते के बाद डालूंगी मैं इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो 1/4 टेबल स्पून डालें ताकि दूध की तासीर थोड़ी बदल जाए और थोड़ा स्वाद इसमें आ जाए। और अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो 1/2 टेबल स्पून तक डाल सकते हैं। और स्वाद के हिसाब से हम इसमें चीनी डालेंगे। हम इसमें गुड़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम चीनी ही डालेंगे। तो यहाँ मैंने 1 टेबल स्पून डाली है, आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। तो कुछ सेकंड बाद आप देखेंगे पानी अच्छे से खौलने लगा है और अदरक और पत्ती दोनों का रंग इसमें अच्छे से आ गया है। तो इस टाइम पर हम दूध डाल देंगे और यहाँ मैंने 1 गिलास दूध लिया है। दूध डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से खौलाएंगे। पहला उबाल आने के बाद हम गैस को कर देंगे धीमा और बिल्कुल स्लो गैस पे हम इसको और 3-4 मिनट अच्छे से खौलाएंगे, अच्छे से बॉईल होने देंगे। ये रेमेडी उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है जो लोग हल्दी का दूध नहीं पी सकते। जैसे कहा जाता है कि हल्दी का दूध भी सर्दी खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है, पर कुछ लोगों को हल्दी सूट नहीं करती या एलर्जी होती है या उतनी गर्मी उन्हें बर्दाश्त नहीं होती, तो उस केस में ये बहुत अच्छा रेमेडी है। आप हल्दी वाले दूध की बजाय इस दूध को ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत असरदार भी। तो चलिए अब हम इसको पहले थोड़ा सा खौल जाने देते हैं।
तो दोस्तों 2-3 मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारा जो दूध है वो अच्छे तरीके से खौलने लगा है और हमने गैस को कर दिया है इस टाइम कम और हम करीब 4 से 5 मिनट इसको और उबाल लेंगे। और आप एक चीज़ और ध्यान से देखिएगा, जैसे हम चाय बनाते हैं उसमें हम पत्ती ज़्यादा डालते हैं, इसमें हमने बहुत कम पत्ती डाली है, जबकि हम ये अडल्ट के लिए बना रहे हैं। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो पत्ती की मात्रा और भी कम कर दें। हमें सिर्फ थोड़ा सा रंग इसके अंदर लाना है ताकि जो दूध की तासीर है वो बदल जाए, और ऐसा नहीं है कि हमको उसको चाय की तरह स्ट्रॉन्ग बनाना है या डार्क बनाना है। तो कुछ और देर उबालने के बाद आप देखेंगे कि आपका ये जो दूध है वो बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। अब गैस को कर दीजिए बंद और अब हम इसको पहले छान लेंगे। लीजिए दोस्तों, हमने यहाँ पर इसको छान लिया है और अब आपको बताती हूँ मैं कि इसको आपको पीना कैसे है। आप इसको अपनी नॉर्मल चाय की जगह भी पी सकते हैं, या जब आप रात को या सुबह नाश्ते में किसी भी टाइम दूध पीते हैं उस टाइम भी पी सकते हैं, या अगर आपको बहुत ज़्यादा जुकाम खांसी सर्दी ये सब है तो उस टाइम पर आप इसको एक गिलास के बजाय एक कप बनाकर दिन में 3 से 4 बार तक ले सकते हैं। और अगर आपको ज़ुकाम बहुत ज़्यादा है या आप किसी बड़े के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें 2 चुटकी काली मिर्च या 1 या 2 काली मिर्च के दाने कूट कर भी डाल सकते हैं। पर अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें काली मिर्च ना डालें। और जब भी आप इसको पी रहे हैं तो आप हमेशा इसको तेज़ गर्म पीने की कोशिश करें, क्योंकि इसको ठंडा करके पीने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसको हमेशा गर्म पिएं। साथ ही साथ अगर आप जब ये नुस्खा अपना रहे हैं तो थोड़ा सा आप परहेज का ध्यान रखें। आप चावल या कोल्ड ड्रिंक्स या आइसक्रीम इस तरह की ठंडी चीज़ों को अवॉइड करें। अगर आप इस नुस्खे को अपनाते हैं तो एक ही दिन में आप बहुत ज़्यादा फ़र्क देखेंगे, लेकिन आप अपने ज़ुकाम को ठीक हो जाने के बाद भी इसको कंटिन्यू रख सकते हैं, या पूरी सर्दी भी आप इस तरह का दूध पी सकते हैं ताकि आपको सर्दी ज़ुकाम की दिक्कत बिल्कुल ना हो। इस वीडियो से पहले मैंने आपके लिए एक सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत ही स्वादिष्ट काढ़ा भी शेयर किया था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाएं, पहले कमेंट में देखें, मैंने उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है। आई होप दोस्तों आपको ये रेमेडी, ये घरेलू नुस्खा ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो सर्दी के मौसम में इसको सभी की ज़रूरत है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।